इस करंट गवर्नमेंट में या पिछले 10 साल में एक इलेक्टोरल ऑटोक्रेसी की तरफ बढ़ रहा है। अगर हम एक स्टेटस को स्मैश करने की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पर हाउ डू यू रिस्पॉन्ड टू दिस कि हम धीरे धीरे एक इलेक्टोरल ऑटोक्रेसी बन रहे हैं, यानी कि जनमत तो है लेकिन सब कुछ एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में कंट्रोल के साथ आगे बढ़ाया जा रहा है। जिस देश ने अंग्रेजी हुकूमत को उखाड़ फेंका, जिस देश में आज 940 मिलियन वोटर आइडेंटिफिकेशन और ऑथेंटिक आइडेंटिफिकेशन के साथ अपना वोट देंगे, उस इलेक्टोरेट का इतना बड़ा अपमान मैंने आज तक नहीं सुना। टू से दैट यू आर वाइजर देन द वोटर जस्ट बिकॉज यू आर एन एनालिस्ट ओवरसीज इज वन ऑफ द बिगेस्ट हिपोक्रिटिकल पोजिशंस टेकन बाय एनीबडी हु ट्राइज टू एनालाइज आर डेमोक्रेसी, स्पेशली फ्रॉम कंट्रीज विच डोंट हैव सच अ लार्ज वोटिंग पॉपुलस। वॉट दे कैनॉट फैदम इज वाई द एवरेज इंडियन टूडे इज बॉयंट अबाउट द फ्यूचर प्रॉस्पेक्ट्स। वॉट दे कैनॉट पॉसिबली कम टू टर्म्स विद इज वाई इंडिया एंड इंडियंस आर सो ब्लेटेंट अबाउट देयर एम्बिशंस एंड देयर परस्यूट्स ऑफ एक्सलेंस। एंड पॉसिबली दैट इज वाई दिस इज द सेम वॉइस विच वेन कोविड केम सेड हाउ विल इंडिया सर्वाइव विद 6 लाख प्लस विलेजेस, हाउ विल इंडियंस ईट, how will Indians receive pharmacological support, how will Indians get a vaccine. I think the mettle of a country and a leadership is best tested when your back is to the wall. India not only made vaccines, delivered it to 1.4 billion citizens, it also gave vaccines and pharmaceuticals to 160 countries. India is the only nation in the world today that at the doorstep of 800 million citizens consistently for the past 2.5 years is delivering free ration every month. No country in the world today has an expansive health coverage system like Ayushman Bharat, where 100 million people receive 5 lakh rupees worth of medical support across 28,000 hospitals, with not a single human being who's covered missing a treatment in any hospital in the country. So I think that those people who sit in these analogies and analysis possibly cannot come to terms with the fact that India has a functional government which is tested every time we go to polls, and that you have a leadership that responds to the people's needs and people who appreciate that leader. I also believe, Anand, when we go to vote, for too long and for too many years in our country, we have seen people vote on the basis of an emotion. Narendra Modi and before him Atal Bihari Vajpayee, I'm very proud, were two leaders, our two leaders, who said, judge us by our development performance. What you see on the opposite are people who are pliant and depending on negative rhetoric. But Modi is the only leader right now who has given you a national ambition. Remember, after the independence freedom movement, we've never had a national ambition and a clarion call like 2047. So while Modi says for 2047, we need to create more opportunities for education, for enterprise, for skill, for manufacturing, what does Rahul Gandhi offer you? Division on the basis of religion, division on the basis of class, division on the basis of caste. While Modi says, let's talk about Atmanirbhar Bharat, what is Atmanirbhar Bharat? It is economic sovereignty of this country. What does Rahul Gandhi tell you? Atmanirbhar mat bano. While Modi says, let's pull 25 crore Indians out of poverty, and today the world poverty clock, forget anybody else, says that less than 3% people in India now live under the line of poverty. What does Rahul Gandhi tell you? He glorifies poverty. He glorifies a martyrdom at the altar of lost opportunities. So why should any informed voter then vote for Rahul Gandhi or an alliance which is barely together? लेकिन वो ये कहते हैं कि वोटर तो हमें वोट करता है लेकिन राजा की जान ईवीएम में है। देखिए, जो राजघराने में पैदा हुआ हो, जिसने उपहास उड़ाया हो एक ऐसे व्यक्ति का जो एक ज़माने में चाय वाला हुआ करता था, ये तो राजनीति की कैसी माया है कि अब उसको वो चाय वाला राजा दिखता है। अब जितना मैंने राहुल गांधी को सार्वजनिक रूप से सुना है, कई चीज़ों में उन्होंने क्लैरिफिकेशन दी है।
मैं एक क्लैरिफिकेशन बात मांगती हूँ। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने बार बार घोषणा की सार्वजनिक कि आइए टेस्ट कीजिए, क्या एक बार राहुल गांधी गए? बड़ा आसान है तोहमत लगाना, लेकिन आप किस पे तोहमत लगा रहे हैं? लोकतंत्र पर। आप लोगों की चॉइस पर तोहमत लगा रहे हैं, इलेक्शन कमीशन पर तोहमत लगा रहे हैं, और आपको लगता है पूरा ब्रह्मांड, पूरी कायनात इस जद्दोजहद में लगी है कि मोदी को प्रधानमंत्री बना दो। जद्दोजहद ये वोटर की है, क्योंकि वोटर ने 10 वर्ष की अवधि में मोदी को हर वचन की पूर्ति करते हुए देखा है। मैं अपना ही अगर लोकसभा क्षेत्र ले लूं, जहां पर 50 साल गांधी खानदान का राज रहा, 15 साल राहुल गांधी सतत वहां पर सत्ता में बने रहे, रूबिका जी वहां पर 1,09,000 परिवारों के घर तो पिछले 5 साल में बने हैं, 4,00,000 परिवारों को पहली बार जीवन में टॉयलेट मिला है, जहां 50 साल उनका खानदान रहा, अगर आप एक घर में मात्र 4 लोग गिन ले, 16,00,000 लोगों के पास 25,00,000 की आबादी में तो टॉयलेट नहीं दे पाया था ये खानदान, और ये ईवीएम पे शक कर रहे हैं। स्मृति जी, आपने कहा कि मरते दम तक, ये आपका अगर बयान सही है, मैं वहां गांधी परिवार को अमेठी में जीतने नहीं दूंगी, और ऐसा लगता है कि मेरा प्रकोप ऐसा है इस वचन का कि रायबरेली से भी गायब हो गए हैं। पर आप ये भी मानेंगे? नहीं, पर लेकिन ये ऐसी भावना क्यों? ये गुस्से की ऐसी है, भावना बदले की है, ये द्वेष की है? ऐसा है, मैं ऐसी भावना इसलिए कह रही हूँ रूबिका जी, अगर आपने 4,00,000 गरीब औरतों को अंधेरे तलाशते हुए देखे हों कि वो खुले में शौच कर सके उस इलाके में जहाँ 50 साल इस खानदान ने राज किया हो, आपको भी उतना ही गुस्सा आएगा जितना कि मुझे। अगर आपने 3,00,000 लोगों को घर में बिना स्वच्छ पानी के जीते देखा उस इलाके में जो प्रधानमंत्री चुन के देते थे, तो आपको भी कहीं ना कहीं ये मन में कोलाहल होता होगा जैसा मुझे होता है। अगर आपने 4,00,000 लोगों को बिना छत के देखा हो, आप जानते हैं जहां 50 साल गांधी खानदान का राज रहा, राहुल गांधी 15 साल वहां पर अपनी सत्ता जमा कर बैठे थे, 10 साल उनकी माताजी यूपीए की अध्यक्ष थी, उनके मित्र अखिलेश जी की सरकार उत्तर प्रदेश में थी, आपको पता है कि कलेक्टर के ऑफिस का शिलान्यास अमित शाह ने आकर किया, वहां पर पहला सीटी स्कैन का मशीन मोदी सरकार लाई, पहला डायलिसिस का सेंटर मोदी सरकार लाई, पहला ब्लड बैंक मोदी सरकार लाई, पहला पासपोर्ट का ऑफिस मोदी सरकार लेके आई। ये एक ब्लड बैंक नहीं बना पाए वहां, क्यों नहीं बना पाए? इच्छा नहीं थी, क्योंकि जब तक लोग इनके सामने गिड़गिड़ाते नहीं तब तक इनको वोट मिलता नहीं। आप कल्पना कर सकती हैं कि ये ऐसा खानदान है, इनकी राजनीति ऐसी है कि गरीब को इन मूलभूत सेवाओं से वंचित रखो। ताकत थी, साधन था, प्रोसेस में, पॉलिसी में इनका सहयोग था, चाहते तो कर सकते थे, जानबूझकर नहीं किया। लेकिन आप ये भी मानेंगे कि आपके वहां जाने तक उनको ही अमेठी चुनती थी, उनको ही रायबरेली? ऑप्शन नहीं था, शायद ऑप्शन नहीं था टेनेसिटी का। और मैं बता दूं आनंद, ये कोई आसान लड़ाई नहीं है। मैं 2014 में जब पहली बार लड़ने गई थी, मुझे रहने को किसी ने जगह नहीं दी, मुझे सीमेंट के गोदाम के ऊपर एक कमरे में रहना पड़ा, इतना खौफ था उस खानदान का। मैं जब 2014 में पहली बार गई, तब वहां पर 2 लोग खड़े होने के लिए राजी नहीं थे, प्रेम की भाषा नहीं बोली जाती थी, खौफ की भाषा थी अमेठी में। आप अगर कभी, मैंने कहा गांधी जी से, शरद यादव जी तो अब नहीं है, उनसे पूछे जिन्होंने अमेठी में कभी चुनाव लड़ा है, राजमोहन गांधी जी का आप इतिहास उठाकर देख लीजिए, लोगों को निर्वस्त्र किया गया है, गोलियां मारी गई हैं। अमेठी के विपक्षी कैंडिडेट पे आप इतिहास उठाकर देख लीजिए, गोली चली है भाई साहब। तो ये आज किसी को लगता है इन हाइंडसाइट कि अरे स्मृति ईरानी ने कोई सास बहू किया होगा इसलिए वोट पड़ गया, वहां 1,20,000 घरों में तो पहली बार बिजली मोदी ने दी है, आप बिलीव करेंगे? जहां 50 साल उनका राज था वहां 60% घरों में कभी बिजली नहीं थी। तो ऐसे इलाके में पहली बार चुनाव लड़ना कोई साधारण चुनाव नहीं था वो। तो जब आपको कहा गया कि आप वहां चुनाव लड़िए, या अब आपको कहा गया है कि आप
कहीं ना कहीं आपने अमेठी को अपना घर बना लिया, आपका गृह प्रवेश घर बनाया है, गृह प्रवेश हुआ है, उसकी आपको बधाइयां, लेकिन उसमें भी आपको 5 साल लग गए। हाँ, तो वो अटल जी की कविता है ना, हार नहीं मानूंगा, रार नहीं ठानूंगा, काल के कपाल पर लिखता हूँ, मिटाता हूँ, गीत नया गाता हूँ। तो अब तो जिसके पास नेता ऐसे हों, जिनकी कविताएं ऐसी हों, तो जोशीले होना उनके लिए संभव ही है। तो आपको ये खला नहीं, थोड़ा सा मैं पूछना चाहता हूँ कि मुझे ही क्यों भेजा गया अमेठी? बिल्कुल नहीं, मुझे तो ये अच्छा लगा कि उस खानदान को धूल चटाने के लिए पूरी पार्टी में मेरा ही नाम मिला था। अच्छा, लेकिन मुझे किसी चीज का मलाल नहीं आनंद जी। हाँ, आप कॉन्फिडेंट हैं कि वो नहीं आएंगे? आ भी जाए तो कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं बड़ी विनम्रता से ये कह रही हूँ, क्योंकि ऐसा नहीं है कि उनकी आजमाइश नहीं हुई है, भाई बहन दोनों की। और विनम्रता का भाव इसलिए रखती हूँ रूबिका जी, क्योंकि 2022 का विधानसभा का चुनाव हुआ जी, जहाँ पर दोनों के दोनों मुखातिब हुए थे अमेठी से, और तब गांधी परिवार के उस सदस्य के पास उत्तर प्रदेश में सीट लड़ाने का दायित्व था, और 5 विधानसभा की सीटें हैं अमेठी में, और जो 4 विधानसभा क्षेत्र में दोनों ने मिलकर पग धरे थे, वहाँ 4 विधानसभा क्षेत्रों में कांग्रेस की जमानत जब्त हो चुकी है 22 में ही। 2019 में कांग्रेस पार्टी अकेली नहीं लड़ी थी, अखिलेश जी, मायावती जी संग उनके रहे थे, तीनों ने मिलके मेरे सामने चुनाव लड़ा था भाजपा के सामने। तब कांग्रेस के पास लगभग 4,30,000 वोट थे इस गठबंधन के पास। अगर आप 22 का चुनाव उठाकर देख लें तो कांग्रेस के पास अमेठी लोकसभा क्षेत्र में 22 में सिर्फ 1,20,000 लगभग वोट बच गए थे, मतलब 19 से लेकर 22 तक के बीच में 3 लाख वोट उनके पहले ही हम कम कर चुके थे। अब सोचे, जब 2 सालों में या 3 सालों की अवधि में 3 लाख वोट कम हो गया, 22 से लेकर 24 तक अब क्या हश्र हो रहा होगा। इसीलिए तो जब यात्रा लेकर आए थे, जनता तो छोड़ी, उनका कार्यकर्ता भी नहीं था वहां। कहते हैं कि कंफ्यूजन था, क्योंकि वो अलायंस जमा नहीं था उस वक्त, ऐसा आनंद सपा आए कि नहीं। मैं आभारी हूं कि आपने कहा, तो नेता भी कंफ्यूज्ड है, अलायंस भी कंफ्यूज्ड है, काडर भी कंफ्यूज्ड है, मर्सीफुली देश को कोई कंफ्यूजन नहीं है। तो आप मानती हैं कि देश को कंफ्यूजन नहीं है, 370 प्लस बीजेपी 400 पार? मेरा मंतव्य और सब छोड़ दें, यहाँ पूछ लीजिए। आप पूछे? नहीं नहीं, आप पूछ लीजिए, मैं तो फिर फेयर, ये मेरी ओर से प्रश्न नहीं होगा। यहाँ पर कौन मानता है राहुल गांधी इज द होप फॉर 1.3 बिलियन पीपल? एक तो 1.4 बिलियन भी नहीं लिखा है। चलिए शो ऑफ हैंड्स कर लेते हैं, हम नहीं एग्री विद मिस्टर पी चिदम्बरम। अब बताओ कौन राजा है, जनता की ईवीएम? नहीं नहीं, ऐसा नहीं, अगर आपको अगर कोई खौफ है तो खौफ ना रखे, बेखौफी से कोई ऐसा है जो पी चिदम्बरम साहब के ट्वीट से और राहुल गांधी? अरे मुझसे ज्यादा तो रूबिका जी पी चिदम्बरम का खौफ है, इसलिए कि वो वापस सत्ता में ना आए, ताकि जो लुटा था वो वापस लुटेरों के पथ पे ना चला जाए। मैं आपको कॉन्टेक्चुलाइज आपकी अनुमति से एक चीज करना चाहती हूँ। जब हम कहते हैं द लॉस्ट डेकेड ऑफ अपॉर्चुनिटी, तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ 2004 से लेकर 14 तक का लॉस हुआ है। जब जब कांग्रेस की अध्यक्षता में इस देश में, अगर आप विशेष रूप से उनकी परफॉर्मेंस देखें, आज हम मोदी जी की चर्चा करते हैं, जब अटल जी प्रधानमंत्री बने थे उनका जो कार्यकाल था, अगर बैंकिंग की बात करें, ठीक, बैंकिंग का जब उनको इनहेरिट किया उन्होंने एनपीएस, वो लगभग 16% या 17% था। जब उन्होंने ऑफिस छोड़ा 2004 में, एनपीए लगभग 7% तक आया, तब तक वो ला चुके थे नीचे। कांग्रेस के राज में 2012 पे आप जाइए तो वापस एनपीए 12-13% तक बढ़ चुका था। जब अटल जी ने अपनी सरकार छोड़ी थी और यूपीए की सरकार आई थी, आपका एग्रीकल्चर सेक्टर ग्रो हो रहा था 9% पे, आपका सर्विस सेक्टर ग्रो हो रहा था 7% पे, आपका ओवरऑल इकोनॉमिक ग्रोथ था 8% पे, आपके जो एडवांसेस देती है पब्लिक सेक्टर बैंक्स वो थे लगभग 6 लाख करोड़ रुपए पे। यूपीए का अगर आप आज भी नंबर उठाकर देख लें, यूपीए ने 2012 तक, 4 से लेकर 12 तक, आपको पता है कितना एडवांसेस दे दिया था पब्लिक सेक्टर बैंक से? 39 लाख करोड़, जिसमें से 3.8 लाख करोड़ वो बैड एसेट्स एंड नेवर डिक्लेयर्ड। ये खामियाजा किसने भुगता? देश ने भुगता।
तो इसीलिए कह रही हूँ, उनकी परंपरा है देश को लूटने की। और जो 10 साल मोदी जी के रहे हैं वो सिर्फ पॉलिटिक्स ऑफ परफॉर्मेंस के लिए नहीं रहे हैं, पॉलिटिक्स ऑफ रेवलेशन भी रहे हैं। दिस होल फैमिली हैज़ बीन टेस्टेड ऑन इट्स मेटल, ऑन इट्स पॉलिटिकल परफॉर्मेंस एंड इनपुट्स। And the best test, I think, for the country was when COVID came. Revelation की बात करें तो even this government is blamed for not revealing numbers. Statistics are not out. The actual numbers are not out. Statistics are out, but statistics don't endear themselves to the opposition. That's a different issue altogether. But you would also agree that they may not like the statistics. They don't like the growth numbers. Why would they? They are fighting on a negative. No, the allegation is that the growth numbers are dressed up. Yes, there is growth, but there some of it is dressed up. Like I said, Anand, let's give me a small interjection. Okay, जी. 30 crore mudra loans given to only women, 8 crore loans given to youngsters, first-time entrepreneurs. Okay, out of the 30 crore loans given to women, NPA is less than 2.5%, which means these loans got serviced, yes. Business got done, there was a profit. That's why the loans got serviced. So are those 30 crore women who got the loan, who did the enterprise, are they not employed? They are, right? 8 crore new entrepreneurs. Obviously, they serviced their loans. Obviously, they paid back. So were they not employed? 38 crores to maine aapko yahan baith ke gina diya hai. Yeah, but you know, with respect to your ministries, so banks are women and child care development and yes. Also the minority ministry. Two yes. aspects let's talk about. Malnourishment, we still rank one of the highest in terms who's of ranking us? Who's ranking us? If you're a number cruncher, there's a public data available on a tracker called Portion Tracker. Yes. What does Portion Tracker track? 75 million children below the age of 6. Correct. Right? How do they track? On WHO standards. Who does the third party evaluation? The World Bank. Whether the testing methodology is correct or not. Evidence is available today for 75 million children. When did the Congress last compute it? There was no such evidence available before. The other aspect is of food security. If 80 crore people were not being given the food security, which is also being extended for the next 2 years. So basically what Rahul Gandhi wants. You'd still have a large number of people. What Rahul Gandhi wants is people should not get food. Is that your position? You'd still have a large number of people who would be struggling around the poverty line or would be going hungry. So let me contextualize it for you. Everything is not as rosy as it is painted. And I'll tell you why. 13.5 crore Indians came out of multidimensional poverty only because of Modi's health initiatives. What are those health initiatives? Primary being Ayushman Bharat Yojana. For every Indian, especially the poor, who got 1, 2 and the booster dose free, how much was it in the normal market? If you went to buy the vaccine, $600 per shot. So 1800 rupees, let's say, if you don't take the booster shot, 1200 rupees. In a family size of 4 people, how much would that been for a poor family? Second, if you look only at the Ayushman Bharat numbers from October 2023, 5 crore 70 lakh hospital admissions worth 70,000 crore rupees done. Do you compute the cost of the burden on the GDP if this health support was not given to these people? For instance, when we talk about sanitation, we talk about 11 crore toilets built. Yes. I will take you back to this very channel. In the year 2010-12 ke beech mein, this channel has carried a report about what? 6% negative impact on India's GDP because of lack of sanitation. So when Modi gives a sanitation facility, it has a positive impact on the growth numbers. When Modi gives ration free to poor, it not only helps them come out of multidimensional poverty, it sustains them out of multidimensional poverty, it also fires up rural consumption, hence keeping industry and manufacturing alive. Smriti ji, ye jo confidence aapka hai, aap yakeen ke saath keh sakti hain ki numbers mein bhi jhalkega, aur agar haan to Uttar Pradesh mein aap 80 mein se kitni seatein layengi is baar? Dekhiye, main na Yogendra Yadav jaisi koi sophologist hoon, ना मैं राहुल गांधी जैसी कोई बुद्धिजीवी हूँ. मैं आपको इतना ही अश्योर कर सकती हूँ कि जो मोदी ने कहा है वो पत्थर की लकीर है. एनडीए अब की बार 400 पार. समय अल्प है, लास्ट के 30 और 10-15 सेकंड एक्स्ट्रा, तो थोड़ा सा हम 5 शब्द आपको बताएंगे. रैपिड फायर है जैसा है कि व्हाटएवर कम्स टू माइंड. हमें नहीं पता था एक दिन आनंद नरसिम्हन करण जौहर का पूरा स्वरूप धारण करेंगे. देखिए, ये
एक नाता तो रहा है कहीं ना कहीं करण जौहर से, नहीं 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 एंटरटेनमेंट से और करण जौहर अच्छे मित्र हैं ऐसा नहीं है, पर मैं आपसे मित्र भी हैं। अच्छा, तो यू सी योर जर्नलिस्ट फ्रेंड्स ऑल द आईब्रोज आर गोइंग अप। यस, तो हम आपके सामने शब्द रखेंगे, आपके मन में जो पहला विचार आएगा वो आप एक या दो शब्दों में या एक लाइन में खत्म करेंगे। तो हम शुरू करते हैं। हाँ, पहले आप। ओके, शक्ति, दुर्गा, देश, राहुल, नाम तो सुना होगा, ये तो आपको उनसे कहना चाहिए था, स्मृति हो। अगर आप वो शब्द कहें तो मर्यादा विहीन। मोदी, शक्ति के उपासक। 370, 400 बार। और आखिरी, आखिरी स्मृति, माँ। Ladies and gentlemen, Smriti Irani ji. How lovely. A huge round of applause once again for Minister Smriti Irani at her oratorical best and also daring Rahul Gandhi. Thank you so much, ma'am. Really lovely. Thank you. Anand, Rubika, thank you so much as well. Well, she is known for a fine oratory. Smriti Irani there also daring Rahul Gandhi to contest from his old battleground of Amethi. Clearly, politics is heating ahead of the Lok Sabha polls. She also said that the Prime Minister is an emotion. He's someone who has given a national ambition to the people of the country. That was Smriti Irani speaking to my colleagues Anand and Rubina. We have another very, very interesting session coming up, more on geopolitics, foreign policy. I request everyone to be kindly seated, please. We're just about to begin our next session for the evening. So let's begin. Without further ado, ladies and gentlemen, it's a conversation that we're going to